नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों, सर्दियों का मौसम चल रहा है। ऐसे में अपने शरीर को गर्मी देने के लिए, शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए, जोड़ों का दर्द, बदन का दर्द ठीक करने के लिए एक बढ़िया नुस्खा आज आपके लिए लेके आया हूँ। सर्दी के मौसम में आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करके बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। सबसे पहले नुस्खा नोट कर लीजिए। 100 ग्राम सौंठ, 100 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम अश्वगंधा, 50 ग्राम मेथी। ये 4 चीज़ें आपको लेके आनी है। इन सब का बारीक पाउडर आपको करना है और आपस में मिक्स कर देना है। सुबह शाम खाने के आधे घंटे बाद गर्म पानी के साथ आधा आधा चम्मच आपको लेना है। इसके फायदों के बारे में जान लीजिए। यह नुस्खा जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द, इनको दूर करता है। शरीर से आमदोष को खत्म करता है। बढ़े हुए आमदोष को पाचन करता है। मेद धातु जो बढ़ जाती है, जिसको हम चर्बी भी कहते हैं, उसका शमन करता है। शरीर को पुष्ट करता है। शारीरिक कमजोरी दूर करेगा, बदन दर्द दूर करेगा। शुगर के पेशेंट के लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। दोस्तों, ये नुस्खा शरीर में बढ़े हुए वात और कफ को शांत करेगा और पित्त दोष को बढ़ाएगा। शरीर को मजबूत करेगा, मोटापा को कम करेगा, शरीर में शक्ति देगा और जो युवा अपना टेस्टोस्टेरोन बढ़ाना चाहते हैं उसमें भी फायदा करेगा। आप चाहे तो इसमें गोखरू 50 ग्राम मिला सकते हैं, जिससे प्रॉपर टेस्टोस्टेरोन बूस्टर बन जाएगा। ये नुस्खा पित्त को बढ़ाने वाला है, इसलिए जिनके शरीर में पहले से गर्मी बढ़ी हुई है वो इस नुस्खे को ना इस्तेमाल करें। अगर आप कुछ और भी पूछना चाहते हैं तो मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत।